देखिए माँ जी, आज मुझसे मिलने मेरी सहेली आई है। आप पहले इनके लिए पानी ले आइए, उसके बाद अच्छी सी चाय बना दीजिए। देखो बेटा, अगर तुम्हारी सहेलियां आई है तो तुम्हें खुद उठकर उनके लिए चाय बनानी चाहिए। इस तरह अपनी सास को हुक्म सुनाते तुम्हें शर्म नहीं आती? माँ जी, आप मेरा मेरे दोस्तों के सामने अपमान कर रहे हैं। मैंने आपको कितनी बार कहा है कि मुझसे घर के काम नहीं होते। अपमान मैं नहीं, तुम मेरा कर रही हो। मेहमानों के सामने